أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم جی کیسے ہیں اسٹوڈنٹ امید ہے خیریت سے ہوں گے تو آج ہم ایٹ کلاس کی میتھمیٹکس جس کی مشق ہے ہماری 2.4 اور میری پریویس ویڈیو میں ہم 2.1 2 اور 3 کر چکے ہیں تو وہ آپ میری ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں میرے چینل میں دیکھ سکتے ہیں اور آگے آج ہم 2.4 کریں گے تو 2.4 میں بھی وہ کیا کہتا ہے وہ کہتا ہے فائنڈ دا اسکیئر روٹ آف دی فالوئنگ بائی پرائم فیکٹرائزیشن ٹھیک ہے وہ کہتا ہے اس کا بھی فائنڈ روٹ کیا کرنا ہے آپ نے اسکیئر روٹ ہے جو وہ فائنڈ کرنا ہے تو میتھڈ کون سا ہے جی پرائم فیکٹرائزیشن ہم نے پیچھے 2.3 میں دیکھا تھا کہ جب ہم فیکٹر بناتے ہیں کیا کرتے ہیں فیکٹر بنانے کے لیے ہم ایل سی ایم لیتے ہیں تو یہ سیم ویسے ہی کوشچن ہے لیکن اس میں کیا ہے کہ اس نے ان کوشچنوں کو فریکشن میں لکھ دیا ہے فریکشن یعنی بٹے میں لکھ دیا ہے تو ہم سٹیپ بائی سٹیپ پہلے 49 کا فیکٹر بنائیں گے پھر 64 کے پھر اس کے بعد ہم اس کا آنسر لکھیں گے تو چلتے ہیں ہم اپنے کوشچن کی طرف تو یہ میں نے کوشچن لکھا ہوا ہے اپنا فائنڈ دی اسکیئر روٹ ہم نے کرنا ہے تو سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے ان کے اوپر آپ لے لیں گے اسکیئر روٹ 6 اور 4 ٹھیک ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے اس طرف آپ نے لینا ہے اس کا ایل سی ایم ایل سی ایم ٹھیک ہے جی تو 49 کا ایل سی ایم لیتے ہیں 49 تو 49 کس کے ٹیبل میں آتا ہے وہ ہم دیکھیں گے یہ 49 7 کے ٹیبل میں ہی آتا ہے اس کے علاوہ کسی اور میں نہیں آتا ہے تو 7 7 کا 49 پھر 7 یہاں پہ پھر 7 کے ٹیبل میں آتا ہے تو کیا ہوگا 1 آ جائے گا ہمارے پاس 49 کے جو فیکٹر آئے ہیں وہ 7 اور 7 آیا ہے ایل سی ایم اچھا جی اب ہم لیں گے 64 تو یہ 2 کے ٹیبل میں آتا ہے تو 3 2 6 تو 2 2 4 پھر 2 کے ٹیبل میں 2 1 2 یہاں سے 1 بچا تو یہ ہو گیا 12 تو 6 2 12 پھر ہمارے پاس 2 کے ساتھ 8 2 16 پھر 2 کے ساتھ 4 2 8 پھر 2 کے ساتھ 2 2 4 اور 2 کے ساتھ کیا ہم نے تو کیا آ گیا ہمارے پاس 1 آ گیا یہ ہمارے بنے جی 64 کے اور ہم کیا کریں گے اس کو اگلے سٹیپ میں ہم جو 49 ہے اس کی آپ فیکٹر لکھیں گے جو ایل سی ایم ہے 7 × 7 اس کے اوپر اسکیئر روٹ ہمارا دونوں کے اوپر علیحدہ علیحدہ اسکیئر روٹ لے لیتے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے تو اس کے لکھیں گے 2 × 2 × 2 × 2 کتنے ہیں 2 ہمارے پاس 1 2 3 4 5 6 سکس ٹائم ہمارے پاس کیا ہے 2 ہے 1 2 3 4 5 اور 6 یہ ہمارے پاس آ گئے جی اس کے بعد اوپر والے کو آپ 7 اس کا اسکیئر لکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے اس 7 کے اسکیئر کا مطلب بھی یہ ہے کہ 7 کو 2 ٹائم ملٹیپلائی کرنا ٹھیک ہے اب آپ اس کے بھی پیئر بنائیں گے ان 2 کا ان کے اور ان تو یہ کتنے ہو جائے گے 2 اس کا اسکیئر ملٹیپلائی پھر 2 کا اسکیئر پھر کیا ہوگا پھر 2 کا اسکیئر ٹھیک ہے تو اگلے سٹیپ میں کیا ہوگا کہ یہ جو 2 ہے یہ اس کے اسکیئر کے ساتھ جو اسکیئر روٹ ہے اس کے ساتھ کیا ہو جائے گا کینسل ہو جائیں گے سارے یہ اس کے ساتھ یہ اس کے ساتھ ٹھیک ہے تو اوپر ہمارے پاس جو بچ گیا ہے وہ 7 ہے اور جو نیچے بچتے ہیں ہمارے پاس اسکیئر روٹ تو ہمارا جو ہے وہ کینسل ہو گیا ہے تو 2 ملٹیپلائی 2 ملٹیپلائی 2 ٹھیک ہے
हमारे पास ये बचे और इज इक्वल टू 7 ओवर, अगर मैं 2 को 2 से मल्टीप्लाई करूँ तो 4, 4 को मल्टीप्लाई 2 से करूँ तो 8 आता है। तो यही हमारा क्या है आंसर, ठीक है। आगे अब हम करेंगे जी, अब इसका पार्ट नंबर 2 करेंगे हम, 2.4 का पार्ट नंबर 2। वन टू वन सिक्स टू फाइव, ठीक है। तो फैक्टराइज करना है हमने क्या, पहले सबसे पहले हमने इन दोनों के स्केल ले लेना और स्केल रूट ले लेना इनके ऊपर, वन टू सिक्स टू फाइव, ठीक है। अब आपने क्या करना है, 121 का आपने लेना है एलसीएम, 121। तो ये देखेंगे हम किसके टेबल में आता है, 2 के टेबल में, 3 के टेबल में, या किसके टेबल में आता है। अगर ये देखा जाए, ये ना 1 ना 2 ना 3 किसी की टेबल में, ये आता है 11 के टेबल में आता है डायरेक्ट। 11 को मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या आ जाए, 121। तो उसके बाद 11 खुद के ही टेबल में आता है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, 1, ठीक है जी। जी इसके बाद हमने 625 इसका एलसीएम लेना है, इसका एलसीएम लेंगे तो ये देखेंगे किसके टेबल में आता है, ये 3 के टेबल में देखें, 2 के तो आते ही नहीं ना, तो 3 के टेबल में 3 टू जा और 25 हो जाए, नहीं ये मुझे लगता है 5 के टेबल में आएगा ये, तो 5 और यहाँ से 1 बचा, ये हो गया 12, तो 5 2 10 और फिर यहाँ पे 2 बचे तो 25, तो 5 5 20 25। फिर ये आता है, फिर 5 के टेबल में ही आता है, तो 5 2 10 यहाँ पे 2 बचा तो 25, तो 5 5 20 25। फिर 5 के टेबल में 5 5 25, ये 5 भी अपने खुद के टेबल में आता है, तो यहाँ पे 1 आ गया हमारे पास, ठीक है। ये हमारे बन गए फैक्टर बन गया। अब मैं लिखूँगा ऊपर वाले जो है 121 के हमारे पास बने थे 11 मल्टीप्लाई 11 और बटे में इसके थे 5 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5 और मल्टीप्लाई 5, ठीक है जी। अब आप क्या करना है, इनका आप स्केल लिख सकते हैं, 11 का स्केल लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे पेयर बने हैं 2, ऊपर वाले ये बने हैं, तो आप क्या करेंगे, 5 और 5 का स्केल लिख सकते हैं, इसका स्केल मल्टीप्लाई 5 का स्केल, इसके ऊपर स्केल, ठीक है। अगले स्टेप में क्या होगा, स्केयर है जो स्केयर रूट के साथ कैंसिल हो जाएगा, ये देखिए, ठीक है जी। तो हमारे पास क्या बचेगा, ऊपर हमारे पास बचेगा 11 और नीचे हमारे पास ये 5 और ये वाला 5, ठीक है। तो जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 11 ओवर में 25, ये हमारा क्या होगा जी आंसर, ठीक है। अब इसी का पार्ट नंबर हम करेंगे 3। बिल्कुल इजी है, कोई इसमें कोई ये नहीं है कि ये पता नहीं कितने पहाड़ हैं ये या मुश्किल है, नहीं बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। आपने क्या करना, ये क्वेश्चन लिखा मैंने, इसका आपने ले लेना है स्केयर रूट, उसके बाद आपने क्या करना है, 196 का आपने अलहदा से एलसीएम ले लेना है और 441 का आपने अलहदा से एलसीएम ले लेना है, वन नाइन सिक्स। इसका अगर मैं एलसीएम लूँ
तो ये टू के टेबल में आता है। 9 2 18 वन कैरी वन आगे चला गया तो ये 6 हो गया, तो 8 2 6। फिर टू के टेबल में 4 2 8 वन यहाँ पे लग गया, 9 में से वन बच गया है तो 18 हो गया, तो 9 2 18। जी तो अब ये आता है 7 के टेबल में, 7 7 7 और यहाँ पे 1। ठीक है, ये हमारे पास आ गया 196 के फैक्टर आ गए हैं। अब मैं लूँगा 4 4 1 का, 1 के लूँगा तो यहाँ पे 4 4 1 और ये आता है, अगर 3 के टेबल में देखें तो 3 1 और 4 4 2 12। हाँ ठीक है, 3 के टेबल में आता है ये। ठीक है जी, तो 3 1 3 यहाँ पे 1 बचा हमारे पास तो 14 हो गया, तो 4 3 12 हमारे पास यहाँ से बचा 2, तो 7 3 21। अच्छा जी, अब 1 4 7 है तो ये फिर 3 के टेबल में देखेंगे, 3 4 और हाँ ठीक है, ये 3 के टेबल में ही आएगा, तो 4 2 12 हमारे पास 2 बचा, 2 27, तो 9 3 27 9 के साथ। ठीक है, 9 2 18 और 3 के साथ 27। ठीक है, अब 49 है तो यहाँ पे 7 के साथ ये जाएगा, तो यहाँ पे 7 के टेबल में आता है, तो ये 7 7 के टेबल में है ही आता है, तो 1 यहाँ पे हमारे पास आ गया। ठीक है जी, अब आपने क्या करना है, ऊपर वाले के हमारे पास जो पेयर बने हैं फैक्टर आए हैं 2 2 7 7, जो नीचे वाले के आए हैं 3 3 7 7। ठीक है जी, अब हम क्या करेंगे, इसके बना लेंगे पेयर ऐसे, ये ऐसे और ऐसे। ठीक है जी, तो नेक्स्ट स्टेप में हम नेक्स्ट आगे करेंगे, इसका जो अगला स्टेप होगा 2 इसका स्क्वायर मल्टीप्लाई 7 इसका स्क्वायर, इसके ऊपर क्या है स्क्वायर रूट, और बटे में इसके हमारे पास 3 और 7 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर मल्टीप्लाई 7 का स्क्वायर। ठीक है जी, अब ये जो स्क्वायर है स्क्वायर रूट के साथ क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। ठीक है, तो अब ऊपर हमारे पास जो बचता है, क्योंकि चूँकि हमारे पास जो स्क्वायर रूट था वो कैंसिल हो गया है, तो यहाँ पे 2 बचा और यहाँ पे हमारे पास 7, यहाँ पे 3 और यहाँ से हमारे पास 7। ठीक है, तो जब 2 को 7 से मल्टीप्लाई किया तो ये हमारे पास आ गया 14 और यहाँ से हमारे पास आ गया 21। ये हमारा आंसर है। ठीक है जी, अब इसी का पार्ट नंबर हम करेंगे 4। पार्ट नंबर 4 में 1 13 और 36, ये हमारा जी पार्ट नंबर 4 है जी। तो हम क्या करेंगे, इसका ये हमारा मिक्स्ड फ्रैक्शन में क्वेश्चन है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको फ्रैक्शन में लेके आएंगे, यानी इसका जो होल है वो ख़त्म करेंगे, उसके बाद इसको हल करना शुरू करेंगे। तो देखें, अगर मैं इसका होल ख़त्म करता हूँ तो हम क्या, ये इसका क्या रूल होता है कि जो नीचे वाली रकम होती है उसको साइड वाले से हमने क्या करना होता है मल्टीप्लाई, और ऊपर वाली उसमें क्या कर देते हैं प्लस। अगर मैं 36 मल्टीप्लाई 1 करता हूँ तो मेरे पास क्या आता है 36, और इसमें आप क्या करेंगे जो 13 है ये प्लस कर देंगे, तो 6 और 3 9, 3 और 1 4, ये हमारे पास आता है यहाँ पे। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे 4 9 ओवर में मेरे पास 3 6। ठीक है जी, ये हमारे पास आ गया।
अब क्या करना है अगले स्टेप में, आपने इन दोनों के ऊपर क्या करना है, ऐसे स्क्वायर रूट ले लेना है, और क्या करना है 49 का आपने एलसीएम लेना है और 36 का आपने एलसीएम ले लेना है। यहाँ पे लेते हैं 49 का, तो 49 हमें पता है 7 के ही टेबल में आता है, तो 7 आ गया यहाँ पे, तो 7 के टेबल में आता है, तो यहाँ पे 1 आ गया। ठीक है, तो अगर मैं लेता हूँ 36 का, 36 2 के टेबल में, 2 1 2 8 2 36 16, फिर मेरे पास 2 9 2 18। अब 3 के 9 है जो वो 3 के टेबल में आता है, तो 3 3 9 हो गया, तो अब 3 है जो वो भी 3 के टेबल में ही आता है, तो ये हमारे पास क्या आ गया 1। ठीक है जी, अब इसके जो बन गए हैं पेयर, ऊपर वाले के बने हैं 7 × 7 बटे में जो हमारे पास बने हैं 2 × 2 × 3 और 3। ठीक है जी, तो इसके बन गए हैं पेयर, इसके ये बने हैं, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे 7 इसका स्केल लिखूँगा बटे में, आप क्या करेंगे 2 × 3 ×2। ठीक है जी, तो क्या होगा कि हमारे पास ये जो स्केयर है ये स्केयर रूट के साथ ऐसे कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास जो बचेगा ऊपर से हमारे पास 7 और नीचे से हमारे पास 3 और 2, तो 3 और 2 को जब 2 × 3, ठीक है, और इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 7/6 आ जाएगा हमारे पास। ये हमारा क्या होगा आंसर। ठीक है जी,